वेलकम ऑल ऑफ यू माई डियर स्टूडेंट्स, आई एम डॉक्टर सुमन शर्मा. यू नो स्टूडेंट्स, ड्यू टू कोविड एज वी आर डिलीवरिंग द लेक्चर्स थ्रू यूट्यूब चैनल. ऑल द लेक्चर्स इन द वीडियो फॉर्म अपलोडिंग ऑन यूट्यूब चैनल एंड देयर लिंक्स बींग प्रोवाइडेड टू यू ऑन योर व्हाट्सएप ग्रुप्स. स्टूडेंट्स, टूडे आई एम गोइंग टू डिलीवर my lecture on polyamides. The lectures on classification of polymers, Ziegler-Natta catalyst, condensation polymerization and polyester have been taught to you. So today in continuation we will study the next part of synthetic polymer. So let us talk about the polyamides. You know students, the polyamide fiber is used in the manufacture of electrical equipment, in laminating materials and for flooring. It is very interesting topic. So let us know about the chemistry of polyamides. Okay. Now first of all we know about the polyamide fiber. Polyamide fiber is a synthetic fiber of polymer containing amide linkages, right? The polyamide fibers include the nylons and the aramid fibers. Okay, both fiber types are formed from polymers of long chain polyamides, right? Polyamides containing less than 85% of amide linkages directly attached to aromatic rings are termed as nylon fiber, right? The aramid polyamide fibers are formed from a long chain of synthetic polyamides in which at least 85% of the amide linkages are attached to aromatic rings, right? Here is the structure of polyamide fiber, right? It's the carbonyl group, right? It's a amide linkages and it's a amine group, right? Polyamide substances composed of long multiple unit molecules in which the repeating units in the molecular chain are linked together by amide groups, right? Amide groups have the general chemical formula CONH, right? They may be produced by the interaction of an amine group and a carboxyl group, right? Amine is NH2 group and carboxyl is COOH group, right? NH2 plus COH, we get CONH plus H2O. It's a amide linkage. Carboxylic acid reacts with amine, hydrolysis take place and amide is formed. And water is also formed, right? Here is the reaction, okay? फिर आता है polyamide history, ठीक है ना? Polyamides जो है उसकी क्या history है? Polyamide, इसको हम PA से भी denote करते हैं. PA is considered the first engineering thermoplastic. PA is one of many heterochain thermoplastics which has atoms other than carbon in the chain, right? PA invented in 1928 by Wallace Carothers DuPont in search of a super polyester fiber with molecular weights greater than 10,000, right? First commercial nylon in 1938, okay?
PA was created when a condensation reaction occurred between amino acids, dibasic acids and diamines, right? Nylons are described by a numbering system which indicates the number of carbon atoms in the monomer chains, right? Amino acid polymers are designed by a single number as nylon 6, okay? Diamines and dibasic acids are designated with two numbers, the first representing the diamine and the second indicating the adipic acid, right? As in nylon 6,6 or nylon 6,10 with sebaceic acid, okay? So it's the history of polyamides. अब आता है कॉमनली यूज्ड पॉलीएमाइड्स. फर्स्ट इज द लार्ज नंबर ऑफ पॉलीएमाइड मटेरियल्स अवेलेबल टू प्रोड्यूस नायलॉन फाइबर्स, राइट. द सेकेंड इज द टू मोस्ट कॉमन वर्जन्स आर नायलॉन 6,6 और इसको हम पॉलीहेक्सामिथाइलिन डायमाइड भी कहते हैं, और दूसरा है नायलॉन 6. ये क्या है? पॉलीकैप्रोलैक्टम, ओके. यहाँ पर हमने ये दोनों के जो है रिएक्शन देकर इसको शो कर रखा है. फर्स्ट इज नायलॉन 6,6, राइट, एंड सेकेंड वन इज नायलॉन, फर्स्ट इज नायलॉन 6 एंड सेकेंड इज नायलॉन 6,6, ठीक है. इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ एडिपिक एसिड प्लस हेक्सामिथाइलिन डायमीन, राइट. इट्स द स्ट्रक्चर ऑफ नायलॉन 6,6, राइट. फिर हियर इज द स्ट्रक्चर, कलरफुल स्ट्रक्चर ऑफ नायलॉन 6 एंड नायलॉन 6,6. यहाँ पर जो ब्लू कलर है वो नाइट्रोजन को रिप्रेजेंट करता है, ग्रीन कलर है वो कार्बन को रिप्रेजेंट करता है, और रेड कलर ऑक्सीजन को रिप्रेजेंट करता है, एंड वाइट कलर हाइड्रोजन को रिप्रेजेंट करता है. तो ये जो स्ट्रक्चर है ये तो नायलॉन 6 का है, और ये जो स्ट्रक्चर है ये नायलॉन 6,6 का है, राइट. कम टू द नेक्स्ट स्लाइड. अब यहाँ पर हम नायलॉन 6 के बारे में और नायलॉन 6,6 के जो है कंपैरेटिव स्टडी करेंगे. फर्स्ट इज द नंबर 6 इंडिकेट्स द नंबर ऑफ बैकबोन कार्बन्स इन द रिपीट यूनिट, राइट. पॉली एस कैप्रोलैक्टम और पॉली कैप्रोलैक्टम और पॉली 6 एमिनो हेक्सेनोइक एसिड, राइट, इज द सोर्स बेस्ड, ओके. एंड स्ट्रक्चर बेस्ड नाउ IUPAC पॉली पेंटा मिथाइलिन कार्बोक्सीमाइड, राइट. IUPAC नेम ऑफ नायलॉन 6 इज पॉली पेंटा मिथाइलिन कार्बोक्सीमाइड, राइट. और यहाँ पर जो है स्ट्रक्चर बेस्ड ये क्या है IUPAC नेम, ये है पॉली इमिनो 1 ऑक्सो हेक्सा मिथाइलिन, राइट. फिर आता है नायलॉन 6,6. द टू 6s indicates the number of backbone carbons in the amine and acid residues respectively of the repeat unit, right. फिर इसका सोर्स बेस्ड क्या है? पॉलीहेक्सामिथाइलिन डाइएमीन एडिपिक एसिड और पॉली 1,6 हेक्सेन डाइएमीन एडिपिक एसिड, राइट. फिर है स्ट्रक्चर बेस्ड न्यू IUPAC नेम, पॉली हेक्सामिथाइलिन एडिपएमाइड, राइट. फिर है स्ट्रक्चर बेस्ड IUPAC नेम, पॉली इमिनो हेक्सामिथाइलिन इमिनो एडिपॉक्साइल, राइट. फिर यहाँ पर हमने इसको नायलॉन 6 का जो है स्ट्रक्चर शो कर रखा है.
also known as पॉलीकैप्रोलैक्टम, राइट। नायलॉन को हम पॉलीकैप्रोलैक्टम भी कहते हैं, नायलॉन 6 को। इट इज़ अ सेमी क्रिस्टलाइन पॉलीएमाइड, राइट। अनलाइक मोस्ट अदर नायलॉन्स, नायलॉन 6 इज नॉट फॉर्म्ड बाय कंडेंसेशन पॉलीमर, बट इंस्टेड इट इज फॉर्म्ड बाय रिंग ओपनिंग पॉलीमराइजेशन, राइट। नायलॉन 6 का जो फॉर्मेशन है वो कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन से नहीं होता है, ये क्या है, रिंग ओपनिंग पॉलीमराइजेशन शो करता है, राइट। फिर आता है प्रिपरेशन ऑफ नायलॉन 6। नायलॉन 6 इज प्रिपेयर्ड फ्रॉम ई कैप्रोलैक्टम इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर विच एक्ट एज कैटलिस्ट एंड एसिटिक एसिड एज अ मॉलिक्यूलर वेट रेगुलेटर। द टिपिकल कॉम्बिनेशन इज चार्ज इन टू द वेसल एंड रिएक्टेड अंडर अ नाइट्रोजन ब्लैंकेट एट 250 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर अबाउट 12 आवर्स। तो नायलॉन 6 का फॉर्मेशन होता है, ये यहाँ पर हमने रिएक्शन देकर शो कर रखा है, राइट। कम टू द नेक्स्ट स्लाइड। फिर आता है केमिकल कंपोजिशन ऑफ नायलॉन 6। नायलॉन 6 इज मेड फ्रॉम कैप्रोलैक्टम विच इज मेड बाय अ सीरीज ऑफ रिएक्शंस यूजिंग प्रोडक्ट्स ऑब्टेन फ्रॉम कोल तार। कोल तार की रिएक्टिविटी बेंजीन से ज़्यादा होती है, बेंजीन क्लोरीन से, देन क्लोरोबेंजीन से, देन सोडियम फिनेट HCl मीडिया से, देन फिनॉल H2 निकल, यहाँ पर साइक्लोहेक्सेनॉल ऑक्सीडेशन एयर एफी जिंक कैटलिस्ट साइक्लोहेक्सेनॉन साइक्लोहेक्सेनॉन ऑक्सीम H2SO4 एंड कार्ब एंड कैप्रोलैक्टम, राइट। हियर इज द केमिकल रिएक्टिविटी ऑफ दीज कंपाउंड्स, राइट। आई एम इंक्लूडिंग इट टू शो दैट इट इज पॉसिबल टू गेट अ पॉलीएमाइड फ्रॉम अ सिंगल मोनोमर कॉल्ड कैप्रोलैक्टम, राइट। हियर इज द स्ट्रक्चर। कैप्रोलैक्टम इज अ वाइट फ्लैकी सॉलिड मेल्टिंग एट 68 डिग्री एंड इज सॉल्यूबल इन वाटर। द पॉलीमराइजेशन इज कैरिड आउट इन स्टेनलेस स्टील सिलेंडर्स, राइट। फिर आता है पॉलीमराइजेशन ऑफ नायलॉन 6। कैप्रोलैक्टम हैज 6 कार्बन, हैंस नायलॉन 6 व्हेन कैप्रोलैक्टम इज हीटेड एट 533 केल्विन इन प्रेजेंस ऑफ नाइट्रोजन फॉर 4 to 5 hours द रिंग ब्रेक्स एंड अंडरगोज पॉलीमराइजेशन। हियर इज द रिएक्शन, राइट। एमाइड बॉन्ड विद इन ईच कैप्रोलैक्टम मॉलिक्यूल ब्रोकन, द रिंग ओपन्स एंड द मॉलिक्यूल्स जॉइन अप इन अ कंटिन्यूअस चेन, राइट। हियर इज द रिएक्शन, राइट। इट्स अ स्टेप ग्रोथ प्रोसेस, ओके। फिर आता है केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ नायलॉन 6। एसिड्स कंसंट्रेटेड पुअर, एसिड्स डाइल्यूट पुअर, एल्कोहल्स गुड, एल्कलीज गुड फेयर, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स गुड, ग्रीसेस एंड ऑयल्स गुड, हेलोजिनेटेड हाइड्रोकार्बन्स गुड एंड पुअर, हेलोजन्स पुअर एंड कीटोन्स गुड, राइट। इट्स द केमिकल रिएक्टिविटी टूवर्ड्स नायलॉन 6, ओके। फिर आती है फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ नायलॉन 6। डेंसिटी इन ग्राम सेंटीमीटर माइनस क्यूब इज 1.13। फ्लेमेबिलिटी इज HB। लिमिटिंग ऑक्सीजन इंडेक्स परसेंट इज 25। रेडिएशन रेजिस्टेंस फेयर। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.53। रेजिस्टेंस टू अल्ट्रावायलेट पुअर। वाटर एब्जॉर्प्शन इक्विलिब्रियम परसेंटेज लेस देन 8। वाटर एब्जॉर्प्शन ओवर 24 आवर्स परसेंटेज इज 2.7, राइट। दीज आर द फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ नायलॉन 6, ओके। फिर आता है नायलॉन 6। द मॉलिक्यूलर वेट,
स्पेसिफाइड टाइप ऑफ नायलॉन 6/6 आर फ्रीक्वेंटली अवेलेबल इन फॉर्म्स डिफरिंग इन मॉलिकुलर वेट. द मेन डिफरेंस इज बिटवीन सच ग्रेड इज इट इज इन मेल्ट विस्कोसिटी. द मोर विस्कस ग्रेड्स बींग मोर सुटेबल फॉर प्रोसेसिंग बाय एक्सट्रक्शन टेक्निक्स. राइट. सेकेंड थिंग इज एंड सब्स्टिट्यूशन रिप्लेसमेंट ऑफ द हाइड्रोजन एटम इन द CONH ग्रुप्स एज CH3 एंड CH2OCH3 विल कॉजेज अ रिडक्शन इन द इंटरचेन अट्रैक्शन एंड अ कॉन्सिक्वेंट डिक्रीजेज इन सॉफ्टनिंग पॉइंट. राइट. रबरी प्रोडक्ट्स मे बी ऑब्टेन्ड फ्रॉम मिथॉक्सी मिथाइल नायलॉन्स. ओके. देन को पॉलीमराइजेशन. पॉलीमराइजेशन एज यूजल लीड्स टू लेस क्रिस्टलाइन एंड फ्रीक्वेंटली एमॉर्फस मटीरियल्स. दीज मटीरियल्स एज माइट बी एक्सपेक्टेड एंड टफ लेदर लाइक फ्लेक्सिबल एंड वेन अनफील्ड रीजनली ट्रांसपेरेंट. ओके. कम टू द नेक्स्ट स्लाइड. फिर आता है केमिकल कंपोजिशन ऑफ नायलॉन 6/6. नायलॉन 6/6 इज मेड ऑफ हेक्सामिथाइलिन डायमीन एंड एडिपिक एसिड विच गिव्स नायलॉन 6/6 अ टोटल ऑफ 12 कार्बन एटम्स एंड इट्स नेम नायलॉन 6/6. राइट. हियर इज द रिएक्शन. इट्स अ नायलॉन 6/6 एडिपिक एसिड 6 कार्बन एटम्स हेक्सामिथाइलिन डायमीन 6 कार्बन्स. Hexamethylene diamine and adipic acid are combined with water in a reactor. This produces nylon salt. The nylon salt is then sent to an evaporator whereas excess water is removed. The nylon salt goes into a reaction vessel whereas a continuous polymerization process takes place. Right? Come to the next slide. फिर आता है पॉलीमराइजेशन ऑफ नायलॉन 6/6. वन ऑफ द मोनोमर्स इज अ 6 कार्बन एसिड विद अ COH ग्रुप एट ईच एंड हेक्सेन डायोइक एसिड. राइट. हियर इज द स्ट्रक्चर. द अदर मोनोमर इज अ 6 कार्बन चेन विद एन एमिनो ग्रुप NH2 एट ईच एंड दिस इज 1,6 डाइएमिनो हेक्सेन. हियर इज द स्ट्रक्चर. व्हेन दीज टू कंपाउंड्स पॉलीमराइज द एमीन एंड एसिड ग्रुप्स कंबाइंड ईच टाइम विद द लॉस ऑफ अ मॉलिक्यूल ऑफ वाटर दिस इज नोन एज कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन. राइट. कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन इज द फॉर्मेशन ऑफ अ पॉलीमर इन्वॉल्विंग द लॉस ऑफ अ स्मॉल मॉलिक्यूल्स. In this case, the molecule is water, right? Here is the water, and water, etc. Keeps on happening, and so you get a chain which looks like this, right? Okay, come to the next slide. Phir aati hai chemical properties of nylon, right? Properties and value. Material, medium, high density. Density in gram centimeter cube 1.14. Extension to break percentage 37 and 14/22. Right. Shrinkage at the rate of 100 C percentage 9 and 9/11. Right. Specific density is 43 and 60/80. Right. These are the chemical properties of nylon 6/6. Right. Phir aata hai uses of nylons. Synthetic replacement for silk. Okay. It replaces silk in military applications such as parachutes and flak vest and was used in many types of vehicle tires. Right. Used in many applications including fabrics, bridal veils, carpets, musical strings and ropes. Right. Here is the structure. It's a hoses and these are the ropes. Okay. Phir aate hain nylon fibers.
Nylon is a generic designation for a family of synthetic polymers known as polyamides, first produced on February 28, 1935. Right? There are several forms of nylon fiber depending on the chemical synthesis, such as nylon 4, 6, 6, 6, 6, 10, 6, 12, 8, 10, and 11. Okay? The nylons are generally tough, strong, durable fiber useful in wide range of textile applications. Okay? Nylon is found in clothes all the times, but also in other places in the form of thermoplastic materials, right? फिर आता है applications for polyamides. Fiber applications 50% into tire cords, nylon 6 and nylon 66, rope, thread, cord, belts and fiber cloths, right? फिर monofilaments, brushes, sports equipments and bristles, nylon 610, okay? फिर प्लास्टिक एप्लीकेशंस में आता है बियरिंग, गियरिंग्स, काम्स, रोलर्स, स्लाइड्स, डोर लैचेस, थ्रेड गाइड्स, क्लोथिंग लाइट टेंट्स, शोवर शावर, कर्टेन्स, अम्ब्रेलास, इलेक्ट्रिकल वायर जैकेट्स, नायलॉन 11, ओके. फिर है एडहेसिव एप्लीकेशंस, हॉट मेल्ट और सॉल्यूशन टाइप, थर्मोसेट रिएक्टिंग विद इपॉक्सी और phenolic resins, flexible adhesives for bread wrappers, dried soup packets and books binding. Okay? फिर आता है advantages disadvantages of polyamides. Advantages क्या क्या है? Tough, strong, impact resistant, low coefficient of friction, absorption resistance, high temperature resistance, possibly by thermoplastic methods, good solvent resistance and resistance to bases. Okay? Disadvantages क्या क्या है? High moisture and absorption with dimensional instability, loss of up to 30% of tensile strength and 50% of tensile modulus, subject to attack by strong acids and oxidizing agents, requires UV stabilization, high shrinker models section, electrical and mechanical properties influences by moisture content and dissolve by phenols. Okay? तो ये है इसकी एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस हैं, राइट? ओके, तो आज हमने पॉलीएमाइड्स को डिस्कस किया है, राइट? थैंक यू वेरी मच स्टूडेंट्स.